अच्छा जी, ये जी for iPhone USB to connect this one, type C for Android and Samsung। और ये नीचे आता है स्केल, अगर आपने वो माउंट करना हो ट्राइपॉड, ये उसके लिए बना हुआ है USB केबल। और ये जी जॉयस्टिक कंट्रोलर बना हुआ है, तो इसको खोलता हूँ। ये जॉयस्टिक है जी। DJI, इसको यहाँ पे रखते हैं साइड पे और इसे खोलते हैं जी। ये है जी DJI मेन। मेरे पास GoPro भी है, वो पड़ा हुआ है GoPro Hero 9। GoPro का तो आपको पता है एवरी 10 to 12 मंथ्स नया उनका नया वर्जन आ जाता है। तो मैंने ये भी इट्स बीन फ्यू मंथ्स जब मैंने वो लिया था, और अभी ये मैंने DJI Pocket परचेस्ड रिसेंटली। तो देखेंगे जी। सुना है इसकी जो स्टेबलाइजेशन है, और क्योंकि इसके मैकेनिकल गिम्बल है, अभी मैं निकाल के ना आपको दिखाता हूँ। निकालना है जी, बिस्मिल्लाह। काफ़ी स्ट्रॉन्ग है अंदर पड़ी हुई। अच्छा जी, दिस इज़ मोर लाइक, और जैसे होता है ना सीक्रेटली आपने रिकॉर्ड करनी है एज ए शाई व्लॉगर हो आप, तो ये आपके लिए बहुत अच्छी है। वजह इसकी ये है जी, इसका साइज़ देखें, अभी मेरा हाथ इतना बड़ा नहीं है, छोटा सा है। और इसमें भी देखें कैसे ऐसे मैंने पकड़ा उन, तो कोई शक भी नहीं कर सकता कि आप कैमरा रिकॉर्डिंग कर रहे हैं या क्या। ये देखें जी, DJI, it has 4 mics, 1 2 और एक यहाँ पे है 3, ये एंड ये साइड पे भी ये वाला, यहाँ से पावर ऑन होता है। तो ये है जी अनबॉक्सिंग, और बाकी फुल रिव्यू इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।